मजा आ रहा है। चलो इसी के साथ अब जाते हैं हमारे नेक्स्ट ड्रामा की तरफ। आओ देखते हैं सासू जीनु सामायिक, और गौर से देखना क्या हम सब भी ऐसे ही सामायिक करते हैं। सासू जीनु सामायिक, आपने थोड़ी शांति राखीशु तो माइक नो आवाज बरोबर संभराशे। આજે પતિદેવ તો બાર ગામ ગયા છે અને યોગાનો ક્લાસ પણ નથી, તો શું કરું? એક કામ કરું છું, સામાયિક લઈને બેસી જાઉં છું, પણ આ બધું જે ઘરનું કામ બાકી છે તે આ વહુ છે ને જાગીને કરી લેશે, મને તો સામાયિક લઈને બેસી જવા દે। આ મમ્મીજીનો અવાજ કેમ નથી આવતો? લાવ જોવા દે। આ હા, આજે તો સવાર સવારમાં સામાયિક લઈને બેસી ગયા છે ને, કાંઈ કશો વાંધો નહીં, તરસ લાગે છે, લાવ પાણી પી લેવા દે। આ શું, મમ્મીજીએ માટલા પણ નથી વીછળ્યા? કશો વાંધો નહીં, હું જ ગળી લઉં, પણ ગળનું ક્યાં છે? આ મમ્મીજી ગળનું ક્યાં મૂકતા હશે? હવે શોધવા દે। મારે આદિનાથનું શરણું, મારે ધર્મનાથનું શરણું, આ ટીપોય ઉપર પડ્યું છે પાણી ગળવાનું ગળનું, આ ટીપોય ઉપર પડ્યું છે પાણી ગળવાનું ગળનું, મારે ધર્મનાથનું શરણું, મારે વિમલનાથનું શરણું। ટિંગ ટોંગ ટિંગ ટોંગ, કોણ હશે સવાર સવારમાં? જોવા દે, દૂધ વાળો, આવ આવ ભાઈ। દૂધ લે લો બેન, દૂધ લે લો, આજ કેટલા દૂધ લોગે? આ મમ્મીજી રોજ કેટલું દૂધ લેતા હશે? સામાયિકમાં તો પાછું પૂછાશે પણ નહીં, અડધો લીટર દૂધ આપી દે ભાઈ, થઈ રહેશે। ઠીક હે। આ મારી ભોળી વહુને તો કાંઈ ખબર ન પડે, અડધો લીટર દૂધથી શું થશે? એટલું દૂધ તો મને ભગવાનના પ્રક્ષાળમાં જોશે, હવે આને કેમ કરીને કહું? આઈડિયા, હું છું અવિનાશી આત્મા, શુદ્ધ અને બુદ્ધ, આજે છે મહેમાન તો જરા જાજુ લેજો દૂધ, આજે છે મહેમાન તો જરા જાજુ લેજો દૂધ। આલે ભાઈ, 5 લિટર દૂધ આપી દે, સાંભળ્યું નહીં? અમારે મહેમાન છે આજે, મહેમાન। થેન્ક યુ ભગવાન। ટિંગ ટોંગ ટિંગ ટોંગ છે, સવાર સવારમાં ચાલુ જ। ઓ હાય પ્રિયંકા, કેમ છે? હાય હાય રૂપાલી, કેમ છે? બસ મજામાં। તો પહેલા મને એક વાત કહે તો, તે 31st નો શું પ્લાન કર્યો છે? નક્કી આ બેનપણી છે ને, 2000 દિરમની ટિકિટનો ચાંદલો ન ચોટાડે તો કહેજો, સવાર સવારમાં નુકસાન। અરે મેં સાંભળ્યું છે આ વખતે ન્યૂઝપેપરમાં બધી ટિકિટો ડિસ્કાઉન્ટમાં મળે છે, ડિસ્કાઉન્ટમાં। હા તો મળે જ ને વળી, મંદી છે મંદી। અરે ના ના રૂપાલી, હું જસ્ટ સેન્ટરથી આવું છું અને સેન્ટર પરથી ખબર પડી છે કે આ વખતે જૈન સંઘે ન્યૂ યરની પાર્ટી રાખી છે। ન્યૂ યરની પાર્ટી? પણ એમાં મજા આવશે? અરે રૂપાલી, વોટ્સએપ, ટ્વિટર, ફેસબુક, બધા જ સોશિયલ મીડિયા પર આ ન્યૂ યર પાર્ટીની ચર્ચા છે। મેં મારું રજિસ્ટ્રેશન કરાવી દીધું છે રૂપાલી, તું પણ કરાવી લેજે। હું વિચારીને જણાવું હા તને પ્રિયંકા,
અમે તો શ્યોર જવાના છે રૂપાલી. શ્યોર શ્યોર. બાય રૂપાલી. બાય બાય. આજે તો સવાર સવારથી ચાલુ જ છે, ફોન પણ ચેક નથી કર્યો. લાવ ચેક કરવા દે. સેલ્ફી લેતા પહેલા પોતાની રિયલ સેલ્ફ ના ભૂલાય, આમ ફોનમાં ઘૂસતા પહેલા ઘરના કામ પૂરા કરાય, ઘરના કામ પૂરા કરાય. મારે આદેશ્વરનું શરણું, મારે પાર્શ્વ પ્રભુનું શરણું. ભાઈ ભાઈ યે ભાઈ ભાઈ યે ભલા મોરી રામા ભલા તારી રામા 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 ભાઈ ભાઈ યે ભાઈ ભાઈ યે. અરે જય જીનેન્દ્ર મોટા ભાઈ, કેમ છો? મજામાં? આજે તો સવાર સવારમાં બેનને યાદ કરીને. હા રૂપાલી દીદી, આજે ઇન્ડિયાથી આપણે સુમિત ગેહલોત ત્યાં દુબઈમાં પ્રોગ્રામ રાખ્યો છે, તો જરૂર જાજે ત્યાં, બહુ સારું પ્રોગ્રામ છે. સુમિત ઘેમાવત, અને એ પણ દુબઈ સંઘમાં, અને એ પણ 31st પ્રોગ્રામમાં. શું વાત કરો છો? શું વાત છે, સુમિત ઘેમાવત દુબઈ જૈન સંઘમાં, એ બી 31st પાર્ટીમાં. તમે બધા ફ્રેન્ડને લઈ જાજો, ને ખાસ જીજાજીને તો જરૂર લઈ જાજો. ચોક્કસથી મોટા ભાઈ, હું જરૂરથી જઈશ. જય જીનેન્દ્ર. જય જીનેન્દ્ર. અરે વાહ, 31 ડિસેમ્બર 2018 કબજો તો કરી જ લીધેલો પાર્શ્વ પ્રભુના અઠમે, અને બાકી રહી ગયો તો તે કરી લીધો છે જૈન સંઘે. અરે હવે આ વહુને કેમ કરીને કહું કે જલ્દીથી પેલું રજિસ્ટ્રેશન કરાવી લે, નહીં તો બધું ફૂલ થઈ જશે. તો શું કરું, સામાયિકમાં બોલીશ તો પછી કહે છે કે તમે બોલો છો. આઈડિયા. હું તંપરવારી ધર્મનાથ, તમે જ સાચા ઈશ, સંગ સાથે કરું પાર્ટી તો સારું જશે 2019. સારું જશે 2019. મારા પાર્શ્વનાથ જીલાલ, મારા વિમલનાથ જીલાલ. ચલો મારો સામાયિકનો સમય તો પૂરો થઈ ગયો છે, જલ્દીથી પાણી લઉં પછી નાસ્તો કરવા બેસાય ને. મમ્મીજી થઈ ગયું તમારો સામાયિક? હા બેટા. પણ મમ્મીજી આમ સામાયિકમાં તમારે વાતો ના કરાય. તમને ખબર છે સામાયિક કોને કહેવાય? 8 કર્મોથી કરે ફાઇટ, મોક્ષ નીચે મિની ફ્લાઇટ, એનું નામ છે સામાયિક. એવા 8 કર્મના ક્ષય કરવા વાળા સામાયિકમાં મમ્મીજી તમે સંસારની વાતો કેવી રીતે કરો? શું વાત છે રૂપાલી, તને તો ઘણું બધું આવડી ગયું છે ને, આમ જ્ઞાનની મોટી મોટી વાતો કરવા માંડી છે કાઈ? હાસ તો વળી, વૈભવ ગુરુજી, હિતેશ ગુરુજી અને સ્મિતા આંટી એ જ તો સમજાવે છે કે સામાયિક એ બંધન નથી, બંધનથી મુક્તિ છે, ભાગ્યવાનની ભગવાન બનવાની યુક્તિ છે. સાવ સાચી વાત કીધી. હા બેટા, તો બેટા નેક્સ્ટ ટાઈમથી સામાયિક કરતા વખતે હું પણ આ બધી વસ્તુઓનું ધ્યાન રાખીશ. યસ, ગુડ આઈડિયા. સો બાય બાય 2018, વેલકમ 2019, બાય બાય રોંગ ક્રિયા, વેલકમ રાઈટ ક્રિયા. જય જય જીનેન્દ્ર. બોલો પાર્શ્વનાથ ભગવાન કી જય. હેલો હેલો, થોડા શાર્પ કર દો ઓર થોડા સાઈડ ફીલ મેં ભી દે દો, વો થોડા પીછે ઉનકો અવાજ છે. હેલો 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 દાદા દાદા, મોનિટર મોનિટર આઈએ, લેટ્સ મૂવ ફોરવર્ડ. અબ આપકે સામને એક એસી કલાકાર કો મેં બુલાને જા રહા હું, જો લાફ્ટર ચેલેન્જ
फाइनलिस्ट है एंड कॉमेडी सर्कस में भी इन्होंने अच्छा काम किया है. बाल कलाकार हैं सिंस एट द एज ऑफ 7 ही इज बीन डूइंग द शोज एंड सबसे बड़ी बात एक है इनकी, इनके हाथ नहीं चलते, पैर नहीं चलता, लेकिन एक काम जो वो कर सकते हैं वो है जबान. वो अपने मुख से इतने लोगों को हंसाते हैं, खुद दर्द में है लेकिन पूरी दुनिया को हंसाते हैं. ऐसे हमारे राजकोट से जय छनियारा, अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर जय छनियारा. ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज. एक चीज मैं कहने भूल गया था कि इनको प्रेसिडेंट से भी हॉनर ऑफ अवार्ड मिला हुआ है, तो एक बार पुनः ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज. जो व्यक्ति चल नहीं सकता, ही इज फुल्ली पैरालाइज फ्रॉम द बिलो ऑफ हिज नेक एंड नाउ इज इन फ्रंट ऑफ यू. जय. हेलो, थैंक यू, शुक्रिया, धन्यवाद, जय जिनेंद्र. दोस्तों, भारत की धरती पर तो बहुत शो किए, लेकिन जो बरसों से मेरा सपना था कि मैं दुबई की धरती पर आकर आप सबको हंसाऊं, वो सपना आज मेरा पूरा हुआ. और वो सपना अगर किसी ने पूरा किया है तो हमारे सुमित जी और उनका पूरा गेमावत परिवार. एक बार इनके लिए जोरदार तालियां हो जाए दोस्तों. और मुझसे पहले जिन जिन बच्चों ने यहां आकर परफॉर्मेंस दी है, दोस्तों स्टेज पर आना कोई आसान बात नहीं है. अच्छे अच्छों के हाथ पैर कांपने लगते हैं, लेकिन आज इन बच्चों ने जो कला दिखाई है उन कला के लिए एक बार सारे कलाकारों के लिए जोरदार तालियां. आइए, समय की मर्यादा है. कहते हैं कि कोई भी शुभ कार्य की शुरुआत उस परम कृपालु परमात्मा के नाम के बिना, उस मालिक के नाम के बिना, उस ईश्वर के नाम के बिना अधूरी है. तो आज हम सब दुबई की धरती पर हैं, तो 24 तीर्थंकर देव की स्तुति के साथ मैं अपनी बात शुरू करना चाहूँगा.
कि आज से अजीत और संभव का अभिनंदन, सुमत मिले तो पद्म प्रभु जी का धाम है, और सुपाश्व चंद्र प्रभु जी के पुष्प महकते हो जहां, शीतल श्रेयांश वासु पूज्य ही तो नाम है, विमल अनंत धर्मगी से शांति मिले सदा, विमल अनंत धर्मगी से शांति मिले सदा, कुंठ अरघ मल्लिनाथ निष्काम है, और मुनि सूरत नमी नेमिनाथ पार्श्व जी, महावीर स्वामी कोटि कोटि प्रणाम है, महावीर स्वामी कोटि कोटि प्रणाम है। बोलिए महावीर स्वामी भगवान की। तो आइए बात की शुरुआत चार लाइन से करना चाहूंगा कि जो खुशी पाने से नहीं मिलती वो दिलाने से मिलती, जो खुशी पाने से नहीं मिलती वो दिलाने से मिलती है, जो खुशी खाने से नहीं मिलती वो खिलाने से मिलती, जो खुशी पाने से नहीं मिलती वो दिलाने से मिलती है, जो खुशी खाने से नहीं मिलती वो खिलाने से मिलती है। और इसीलिए मैं जय शनियारा हर रोज सबको हंसाता रहता हूं, क्योंकि जो खुशी हंसने से नहीं मिलती वो हंसाने से मिलती है। बात की शुरुआत बच्चों से करना चाहूंगा, बच्चे आजकल बड़े शरारती हो गए, लेकिन बात की शुरुआत करूं उससे पहले एक बात बता दूं कि कलाकार का कोई पक्ष नहीं होता, कलाकार का कोई धर्म नहीं होता, कलाकार की कोई जाति या मजहब नहीं होता, इसलिए मैं जो भी बात करूंगा वो सिर्फ हंसाने के लिए होगी। किसी बात का अगर आपको बुरा लग जाए तो अपना ही बच्चा समझकर माफ करना। बच्चों से शुरुआत करता हूं। एक बार एक परिवार ने 25 बार शोले देखी, 25 बार शोले देखी, दिमाग में शोले पूरी तरह से घुस गई। एक दिन रात को 12 बजे भाई साहब के दिमाग में गब्बर सिंह ने एंट्री मारी, आधी रात को उसकी पत्नी को उठा के कहने लगे, अरे ओ छमिया जरा नाच गान हमको भी दिखाई दो। उसका 6 साल का बच्चा चड्डी पकड़ के खड़ा हो गया, बसंती इस कुत्ते के सामने मत नाचना। एक बार एक बच्चा अपने दादाजी का हाथ पकड़ के बाजार से जा रहा था, सामने से उसके मास्टर जी आ गए, तो दादाजी ने कहा, बेटा तू 3 दिन से स्कूल नहीं गया, तेरे मास्टर जी आ रहे हैं, मेरे पीछे छुप जा। लड़का बोला, दादाजी आप छुप जाओ। बोले, क्यों? बोले, मैंने ऐसा कहा था, मेरे दादाजी चल बसे। ताली पूरी बजाओ तो लगे के सुनने के मूड में है यार। एक बार एक आदमी हनुमान जी के मंदिर में तेल चढ़ाने गया, 2 शनिवार तेल चढ़ाया, 3रे शनिवार तेल चढ़ाया, हनुमान जी प्रकट हो गए, मांग ले वरदान। तो आजू बाजू वाले 2-2 साल से तेल चढ़ा रहे थे ना, बोले, हनुमान जी ये तो गलत है, हम 2 साल से तेल चढ़ा रहे हैं, हमको नहीं प्रसन्न हुए, और इसने 2 शनिवार चढ़ाया तब प्रसन्न हो गए। हनुमान जी बोले, मुझे इसको वरदान देने दो, आप दुरट जाओ। बोले, क्यों? बोले, पता नहीं यार, पिछले शनिवार कौन सा तेल चढ़ा के गया था, पूरा हफ्ता खुजली आई है। और हमारे राजू भाई और भावेश जी दोनों का भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। लेकिन दोस्तों, अभी मैं मद्रास गया हुआ था, मैं सुमित जी और हमारी सारी टीम, तो ऑर्गेनाइजर बोले कि गाना गाना पड़ेगा। अब मेरा विषय हास्य का, गाने का तो अपने बस की बात है ही नहीं, फिर भी मैंने भगवान का नाम लेके एक बहुत प्रचलित गाना गाया कि अरे द्वार पालो कन्हैया से कह दो के दर पे सुदामा गरीबा गया है, के दर पे सुदामा गरीबा गया है, पटकते पटकते न जाने कहाँ से तुम्हारे महल के करीब आ गया है, न सर पे है पगड़ी न तन पे है जामा, बता दो कन्हैया को
नाम है सुदामा बता दो कन्हैया को नाम है सुदामा। ये एक लाइन पूरी की, एक काला आ गया लुंगी पहन के, कलर जाए तो पैसे वापस। नाड़कुंडे माड़कुंडे नाड़कुंडे प्लीज दिस सॉन्ग ट्रांसलेट इन अ साउथ इंडियन लैंग्वेज अदरवाइज मन्नी नन्न कुड़े नन्न कुड़े नन्न कुड़े। अब मैं फंसा, इसका साउथ इंडियन कहाँ से निकाल, फिर भी मैंने भगवान का नाम लेके इसी गाने का साउथ इंडियन किया। पसंद आए तो यहाँ से वहां तक तालियां जाऊंगा। के नाड़कुंडे इनाड़कुंडे सावर कुंडे दामोदर कुंडे। उसको तो मजा आ गया, पैसे उड़ाने आया। बोला दूसरा गाओ, अब इसका दूसरा कहाँ से निकला। फिर भी मैंने गाया, हाथी पानी पिए बड़ी बड़ी सुंड से गोपीनाथ मुंडे साबर बताओ एक बार पूरा। दुबई के एयरपोर्ट पे बूट पॉलिश करने की मशीन, लेकिन मशीन कैसी पता है, एक पैर डालो पॉलिश हो जाए पैर निकाल, दूसरा पैर डालो पॉलिश हो जाए, लेकिन दूसरा पैर मशीन पकड़ के रखता है, जब तक 5 दिरहम डालोगे नहीं निकलेगा नहीं। हमारे सुमित जी पहुंच गए, एक पैर डाला पॉलिश हो गई, दूसरा पैर दूसरे मशीन में डाला। मुफ्त में पॉलिश करवा के निकल, मजा बाद में आया। जैसे ही फॉरेनर आया, मशीन में पैर डाला, मशीन ने पैर पकड़ लिया, 5 दिरहम डालो। और आप एयरपोर्ट के कभी फ्लाइट का अनाउंसमेंट सुनिए, एयरपोर्ट पे लड़कियां इतना खूबसूरत बोलती, कृपया ध्यान दे सेट एयरवेज की उड़ान संख्या 65091 अब दुबई से न्यू साउथ वेल्स आ पहुंची है। यात्रियों से निवेदन है कि वो द्वार प्रमाण 1 से विमान की ओर प्रस्थान करें। इतना खूबसूरत बोलती है तो हमको ऐसा लगता है भले ही फ्लाइट 2-4 घंटा लेट, लेकिन इनका सुनते रहो। इससे भी ज्यादा मजा लेना हो ना तो आप राजकोट के बस स्टॉप पे चले जाओ, रेलवे स्टेशन, गुजराती भी काफी लोग बैठे, रेलवे स्टेशन, कृपया ध्यान दे। तो मेरी बगल में एक दादाजी बैठे थे, बोले क्या देने को बोल रही। मैंने कहा ध्यान देने को बोल रही, कृपया ध्यान दे बॉम्बे सेंट्रल से निकल के सीधी ओखा की ओर जाने वाली 9005 सौराष्ट्र मेल कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म नंबर 1 से छूटे, आपकी यात्रा सुखद रहे। ये रेलवे स्टेशन का अनाउंस। इससे भी ज्यादा मजा लेना हो ना तो राजकोट के बस स्टॉप पे चले जाओ, एसटी डेपो। अगर आवाज एसटी डेपो जैसी लगे तो यहां से वहां तक तालियां जाऊं। राजकोट जामनगर, राजकोट जामनगर वाया पड़तरी आएगी तो निकले। लड़खड़ा के चलकर हम दौड़ने वालों को कुछ सिखा जाएंगे, लड़खड़ा के चलकर हम दौड़ने वालों को कुछ सिखा जाएंगे, भुला न पाएगी दुनिया हमें कुछ इस तरह छा जाएंगे, भुला न पाएगी दुनिया हमें कुछ इस तरह छा जाएंगे। है दरिया हम जानते हैं अपने अंदर के खजाने को, है दरिया हम जानते हैं अपने अंदर के खजाने को, जिस तरफ भी मुड़ गए अपना रास्ता बना जाएंगे। लेकिन दोस्तों जाते जाते एक बात कहना चाहूंगा, लोग मुझसे कहते हैं कि जय भाई हमारे बच्चे हमारी बात नहीं सुनते, हमारे बच्चे हमारी बात नहीं मानते, तो मैं उन तमाम माँ बाप से सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि अगर आप अपने बच्चों को व्हाट्सएप फेसबुक ट्विटर और मोबाइल की वीडियो गेम में उलझाए रखेगी तो उसको भारत देश की मिट्टी से कभी मोहब्बत नहीं होगी, जब तक वो मिट्टी में नहीं खेलेगा बच्चा। तो आप अपने बच्चों को उस मिट्टी का एहसास कराएं। लेकिन ये व्हाट्सएप और बच्चों का डाइपर दोनों चीज़ें एक समान है, दोनों में बार बार चेक करना पड़ता है कुछ आया तो नहीं।
मेरी कुछ बातें ऐसी है जो थोड़ी देर बाद आपके समझ में आई, लेकिन समझ में आए तब तालियां बजा सकते क्या बात है? क्योंकि आप जानते हैं जब ट्यूबलाइट शुरू करते हैं तो कुछ ट्यूबलाइट तुरंत शुरू हो जाती है, कुछ ट्यूबलाइट ऐसी होती है जो दो मिनट के बाद शुरू होती है, कुछ ट्यूबलाइट ऐसी होती है जो पूरी रात नहीं शुरू होती। इसलिए मेरी बात में जो हंसता नहीं है, आपकी बगल में मुंह बिगाड़ कर बैठा हो, समझ लेना कि इसका स्टार्टर वीक है। आज ही की बात है, जाते जाते वो बता के जाता हूं, मैं जल्दी आ गया था सुबह में, तो पराग भाई बोले कि घर पे चल तेरे को चाय पिलाता हूं। तो हम गए, तो अब हम 10 लोग थे सारे, तो गए तो हम बैठे थे, तो आंटी ने कहा कि पराग भाई ने कहा कि आज एक काम करो, सबके लिए जूस बनाओ। हम सारे खुश हो गए, मैंने कहा जूस मिलेगा, तो बैठे थे, जूस आया 10 गिलास, हम सारे पी गए, बोले 2 मिनट में बना देती हूँ, सारे पी गए। तो पराग भाई ने आंटी से पूछा, यार एक बात बताओ, तुमने 2 मिनट में इतने सारे जूस बनाए कैसे? आंटी बोली, वॉशिंग मशीन। बोले कुछ लोगों के मुंह में मैंने फवारे देखे। अब मेरी कॉलोनी में खकला रहता है, अगर आप दोपहर को 12 बजे उसे पूछो ना कितना बज रहा है, क्या कहता है पता है? बारा। जवाब देता है तब तक 12:15 बज जाते। एक दिन फ्री बैठा था तो उसकी पत्नी ने कहा, ये लो 20 रुपया, बाजार में से सब्जी काटने का चाकू लाओ। दुकान पे गया, भाई साहब आपके पास सब्जी काटने का चाकू? दुकानदार बोला, इतना बड़ा नहीं है भाई। अब मुझे मुंबई जाना था तो मैंने उसको 500 रुपया दिया, मैंने कहा मुंबई की टिकट लेकर आ जा। अब वो रेलवे स्टेशन पे गया, भाई साहब एक मुंबई की एक गाड़ी तो ऐसे ही चली गई। बोला मुंबई की 5 टिकट दो। टिकट काटने वाले जो जनाब थे अंदर वो भी हकले, बोले मेरा मामा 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 मामा, मजाक उड़ा रहे हो? वो आदमी बोला, नहीं साहब मैं आपका मामा मामा मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, मैं तो मुंबई की टिकट मांग रहा हूं। चलो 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 बड़े साहब के पास चलो। खिड़की बंद करके बड़े साहब के पास ले गया, बड़े साहब ये मेरा मामा मामा मजाक उड़ा रहा है। वो आदमी बोला, नहीं बड़े साहब मैं तो मुंबई की टिकट मांग रहा था। बड़े साहब बोले, आप लोग यहां से जा। लेकिन दोस्तों आखिर में एक माँ की कविता सुनाकर अपने शब्दों को विराम देना चाहूंगा। लोग पिता के बारे में बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन माँ क्या होती है? मुझे मुनव्वर राणा जी की 4 पंक्तियां याद आती है कि किसी के हिस्से में घर आया, किसी के हिस्से में दुकान आई, किसी के हिस्से में घर आया, किसी के हिस्से में दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में माँ आई। वाह रे वाह, क्या बात है, मजा आ गया। तो माँ क्या होती है कि चूल्हे के धुएं में उसकी आंखें फूट जाया करती थी, चूल्हे के धुएं में उसकी आंखें फूट जाया करती थी, घर का बोझ धोते धोते कमर टूट जाया करती थी, रजाई तुझे उठाकर खुद सर्दी सहा करती थी, भरने को तेरा पेट वो खुद भूखी रहा करती थी, एक हाथ में टूटी चप्पल दूजे हाथ में तू और थैला, माँ 5 रुपए में दिखा देती थी तुझे गांव का मेला, अरे तेरी खातिर मन्नते मांगी, बच्चा बड़ा हो गया नौकरी लग गई तब उस माँ ने क्या किया, तेरी खातिर मन्नते मांगी व्रत रखे उसने और उपवास किया, तेरी कामयाबी का ही उसने हर बार एहसास किया। लेकिन जब बच्चे की तरक्की हो जाती है तब माँ को वो बच्चे को छोटे लगने लगती है, जब बच्चे के हाथ में पैसा आ जाता है। लेकिन आज थक्के मार कर तुम उसे घर से निकाल देते हो, सूखी और बासी रोटी उसके हिस्से में डाल देते हो, याद रख घिस घिस कर घाव भरने वाली नीम की छांव है माँ, खुद पके फल देने वाली डाल है माँ, माँ के बिना बड़े से बड़ा बंगला भी नरक है, माँ के साथ खंडर में भी रहोगे तो वहां भी स्वर्ग है। और दोस्तों ये आखिरी लाइन
मैं उन तमाम बच्चों के लिए कहना चाहूंगा जो अपने माँ बाप से प्यार नहीं करते कि माँ को आंसू तूने दिए तो तू कंगाल हो जाएगा, माँ को आंसू तूने दिए तो तू कंगाल हो जाएगा, याद रख बुढ़ापे में तेरा भी यही हाल हो जाएगा, तेरा भी यही हाल हो जाएगा। A huge round of applause. बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच दुबई, आपने बहुत प्यार दिया। तो मैंने सुमित जी दुबई में एक टैक्सी वाले से पूछा, मैंने कहा बोज खलीफा का क्या लेगा, वो बोला बेचना ही नहीं। भाई बजाओ बजाओ जोर से, ऐसे धीरे नहीं जोर से बजाओ। हाँ नहीं, दुबई वाले तो बहुत अच्छे लोग हैं, ताली भी बजा रहे। नहीं, एक प्रोग्राम में कोई ताली नहीं बजा रहा, कोने में बैठे बैठे एक आदमी ताली बजा रहा है। मैंने कहा होना हो ये चाहने वाला जरूर है। मैंने कहा थैंक यू भाई साहब, आप कब से ताली बजा रहे? बोले ताली नहीं बजा रहा, मैं तम्बाकू बना रहा। वाह रे वाह। के होठों पे हंसी और आंखों में दर्द सोया होगा, होठों पे हंसी और आंखों में दर्द सोया होगा, पर ये दुनिया वाले क्या जाने कि दूसरों को हंसाने वाला पहले कितना रोया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, टाटा बिरला बिरला बिरला। जय ने भी माँ की बात की, आंटी भी आई हैं, एक बार स्थान पर एक बार सबसे आशीर्वाद लीजिए कि इनकी माता जी भी आई हैं, कि इतनी छोटी सी उम्र में कि कितना इन्होंने भी संघर्ष किया होगा कि जो व्यक्ति कुछ नहीं कर पाता और उसने उसकी ताकत बनाई। बस ऐसे एक बार जोरदार तालियों से स्वागत, जिन्होंने खुद जैन भी है, हमारे जैन भाई हैं। हाँ बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, जय जी के लिए भी खूब खूब धन्यवाद। आइए, व्हाट अ वंडरफुल परफॉर्मेंस, अ बिग हैंड। कैन आई रिक्वेस्ट जेएलटी संघ राजू भाई एंड भावेश भाई टू फेलिसिटेट जय। Earlier, we have the famous Putra of Ashok Yamavad, right? He has been the first time that he came to us, and now he is the fourth family member to be with us, or fifth? Third. Wonderful. Give him a big hand and also a shawl to him. इसका मतलब ये नहीं मैं जा नहीं रहा हूं, मैं इधर ही हूं। Within 10 minutes we'll have a unique bingo. Although we are celebrating the new year in a divine way, the bingo has gold prizes as we are all human beings, so don't go away. I would like, we could not have such a wonderful program without the kindness and generosity of a few people. May I please call upon the following people who have been the sponsors of this 31st December program: Rajesh Bhai Kothari, Paresh Bhai Shah, Bhavesh Bhai Javeri, Deven Bhai Shah. May I also request Sri Vinod Bhai Adani to please come on the stage. Vinod Bhai Adani. Hello. Mukesh Bhai Vora, शेखर भाई पटनी एंड नीलेश भाई टू प्लीज कम ऑन स्टेज एज वेल। इनका बहुमान हो रहा है, तब तक दो लाइन मौके पे चौका मार रहा हूं। हेलो हेलो, थोड़ा शार्प करना, वो ले लो। हेलो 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 हेलो, ए बिग हैंड प्लीज। आज पोज दशमी छे, हेलो
On behalf of Deven Bhai Parag, please accept the memento. Hello. एक गीत बदा ने आवे बदा मारे साथे गावजो पोज दशमी छे एक जन्मियो राज दुलारो दुनियारो तारन यारो एक जन्मियो राज दुलारो दुनियारो तारन यारो पाश्विनाथ रो नाम धरी एक जन्म्यो राज दुलारो दुनिया रो तारे आप बे लाइन मारे साथे बद्दा गाओ खाली बे लाइन क्योंकि आजे पार्श्वनाथ भगवान नो आपको विश्व में सबसे ज्यादा पूरे विश्व में सबसे ज्यादा किसका बोलबाला है पार्श्वनाथ भगवान का उनका आज जन्मदिन है हैप्पी बर्थडे है तो एक बार उनका हैप्पी बर्थडे बार बार ये दिन ये गाएंगे नहीं लेकिन ये हैप्पी बर्थडे गीत है तो सब मिलकर एक बार गाएंगे कैसे एक जन्म्यो राज दुलारो दुनियारो तारन हारो एक जन्म्यो राज दुलारो दुनियारो तारन हारो क्या बात है पार्श्वनाथ रो नाम धरी ने पार्श्वनाथ रो नाम धरी ने प्रगट्यो तेज सितारो रे एक जन्म्यो राज दुलारो दुनियारो तारनिहारो एक जन्म्यो राज दुलारो दुनियारो या वी जस्ट हैड द पोस्ट दशमी आराधना व्हिच आल्सो हैव इट्स ओन स्पॉन्सर्स मे आई प्लीज कॉल अपॉन राजकुमार जी परेश कुमार जी सिंघवी एंड सुरेंद्र चंद जी मेहता ऑन द स्टेज प्लीज ऑल्सो मे आई कॉल अपॉन द Sponsors of the Post Dashmi Aradhana at JLT Jain Sangh, Bhavesh Bhai Javeri and family, and Kishore Bhai Khemawat and family, please. एक बार इन दोनों family के लिए जोरदार, एक बार पूरा musical, Khemawat musical group, a big round of applause, everyone. Bhavesh Bhai के लिए भी. बहुत हाँ बिना बोले हाँ क्योंकि इतना सुंदर कार्य किया इन्होंने बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन सर एंड थैंक यू हम हमारे गुरुजी को कैसे भूल सकते हैं जो एकदम शांति से वहां बैठे हुए हैं गुरुजी पधारे आप दोनों दोनों गुरुजी हमारे बच्चों को शिक्षा आप देते हो ओहो कहाँ गए दूसरे गुरुजी आइए प्लीज दोनों पंडित जी के लिए भी खूब खूब अनुमोदना पांच अनुमोदना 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 देखो दोनों गुरु जी के लिए भी स्टैंडिंग ओवेशन मिल रहा है काफी लोगों की तरफ से खूब खूब अनुमोदना हाँ हाँ हकीकत हाँ क्या बात है हाँ और हकीकत इन्होंने बहुत मेहनत की है बहुत मेहनत की है एक बार एवरीवन हे अनुमोदना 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 बारंबार अनुमोदना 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 बारंबार
as we start very soon the countdown, I have a prayer on behalf of everybody. So you may please kindly listen, because this is a prayer. Hey Prabhu, कुछ अपनी कुछ ऐसी भी अपनी किस्मत हो, पीता भी रहूं और प्यासा भी हूं, मिट जाए मेरे हस्ती के निशान, गुम भी रहूं पर मौजूदगी भी हो। क्या बात। हे प्रभु, कुछ ऐसी भी अपनी किस्मत हो चुप्पी मगर कुछ गाती हुई, हो चुप्पी मगर कुछ गाती हुई, संगीत भी हो पर मौन में डूबा हुआ। क्या बात है। मैं हंसते हंसते रो पड़ूं और रोते रोते आप हंसा भी दो, हे प्रभु कुछ ऐसी भी अपनी किस्मत हो। हे प्रभु, मैं आपके चरणों में बैठा हूं, चाहे आप दूर भी हो या पास भी हो, मैं ऐसा नज़ारा देखा करूं, संसार भी हो और सन्यासी भी रहूं, कुछ ऐसी भी अपनी किस्मत हो। हे प्रभु, आपके साथ जीवन का सफर यूँ बीतता रहे, कुछ धूप भी हो कुछ छाँव भी हो, मिलता भी रहे चलने का मज़ा, मिलता भी रहे चलने का मज़ा और मंजिल का सदा एहसास भी हो। हे प्रभु, कुछ ऐसी भी अपनी किस्मत हो अगले साल में। क्या बात है, जोरदार ताली से स्वागत। बहुत बहुत सुंदर। सो वी आर अबाउट टू स्टार्ट विद द बिंगो। स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन उसके पहले मैं 5 मिनट लूंगा खाली। अच्छा, कैन वी कॉल अपॉन नीलेश भाई वदानी टुवर्ड स्टेज प्लीज। आई रिक्वेस्ट नीलेश भाई वदानी, प्लीज आप पधारिए स्टेज पर। आइए पधारिए। अच्छा, कुछ बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ और कुछ जाहिरात भी करना चाहता हूँ कि पालीतना से 5 किलोमीटर दूर, यानी उस टुक के नज़दीक ही बहुत ही सुंदर, बहुत ही विशाल तीर्थ बना है। उस तीर्थ का नाम शत्रुंजय नौकार धाम तीर्थ और मूल नायक धर्मनाथ भगवान। और सबसे अच्छी बात यह है, सबसे खुशखबरी यह है कि तीर्थ में मैक्सिमम चढ़ावे, मैक्सिमम लाभ दुबई में JLT और पूरे दुबई संघ ने मिलकर ये लिया है। एक बार जोरदार ताली से स्वागत। थोड़ा सर वॉल्यूम। हेलो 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 हेलो, मॉनिटर मॉनिटर हेलो। और सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें जो सबसे मेन गेट यानी द्वार, जो मेन द्वार है, उसका चढ़ावा हमारे JLT संघ ने लिया है 81 लाख रुपए में। एक बार अनुमोदना जोरदार। 1 2 3 4 और काफी लोगों ने इसमें मुख्य लाभ लिए हैं, जैसे कांतिलाल जी, लालू भाई जवेरी परिवार है, जैसे अमीश भाई है, एकता बहन है, जिग्नेश भाई शाह, स्मिता बहन, स्मित भाई कोटारी, राजू भाई कोटारी, राजेश भाई जैन, भावेश भाई जवेरी, जयेश जी सेठ, और इनके साथ भी एक सगरस भाई ने भी एक सुंदर लाभ लिया है, जिनका उनका नाम लिखा हुआ है। पंडित जी आपका ही नाम लिखा है इसमें। हाँ, हितेश भाई और काफ़ी लोगों ने, जैसे ऋषित भाई कोटारी, एक सगरथ भाई, सभी लोगों ने सुंदर सुंदर लाभ लिया है। इस शत्रुंजय धाम को, तीर्थ को बनाने के लिए खाली देश नहीं, विदेश में, यानी एंटवर्प USA, इंडिया तो है ही है, जापान, और सबसे ज्यादा में ज्यादा जिन्होंने ये इस तीर्थ को बनाने में हमें हेल्प की है, इस तीर्थ को बनाने में एक नींव रखी है, वो है JLT संघ और दुबई संघ। एक बार अगेन बहुत ही बड़ी बात। पहले तो उन्होंने जमीन ली और जमीन किस तरह से इन्होंने पहले वो जमीन ट्रस्ट के नाम की और उन्हें डोनेट की, और काफ़ी चढ़ावे उन्होंने लिए हैं, जैसे एक परमात्मा को मूर्ति बनाने का चढ़ावा, लगभग सभी चढ़ावे हो चुके हैं, कुछ कुछ चढ़ावे बाकी हैं, जैसे सभी नवकाशी के 4 मार्च से लेके 11 मार्च
सभी पूरे दुबई संघ को तो वहां आना ही है, क्योंकि वहां हमारे बड़े भाई विनीत गेमावत भी वहां मौजूद रहेंगे और पूरा जेएलटी संघ किस तरह से इस पूरे अंजनशाला का प्रतिष्ठा को मैनेज करेगा। और इस सभी चढ़ावे या बाकी हैं, जिस किसी को भी ये चढ़ावे में लाभ लेना हो, क्योंकि ये कोई मंदिर के उद्देश्य से नहीं, लेकिन यहाँ पे बहुत ही सुंदर विशाल मेडिटेशन हॉल बनाया गया है, करीबन 1 लाख स्क्वायर फीट सर, जिग्नेश जी 1 लाख स्क्वायर फीट का ये पूरा डोम बनाया है, जहाँ पे आप मेडिटेट कर सकते हैं। बीच में समोसरण बनाया है, बहुत ही सुंदर तरीके से इसका आप मैप देखेंगे, इफ़ यू वांट टू सी यू कैन सी, आपने हमारे कॉन्टैक्ट पर्सन जिग्नेश जी शाह, वेदिका का बड़ी काका, अमीश भाई दवेरी, पराग शाह और रितेश शाह, अगर आपको 4 मार्च से लेके 11 मार्च तक सभी, जैसे सुबह की नवकाशी, दोपहर की नवकाशी और रात की नवकाशी, बस यही चढ़ावे बाकी है। और कुछ चढ़ावे जो प्रियमवंदा दासी, कुछ चढ़ावे वो बाकी हैं, अगर आपको उसमें भी कुछ लाभ लेना हो तो आप ले सकते हैं। खूब खूब धन्यवाद, और पूरे जेएलडी संघ को और दुबई संघ को खूब खूब धन्यवाद। अब आगे बढ़ते हैं बिंगो। जय जिनेन्द्र राव, आप सबको मजा आ रही है? ये यूएई जैन संघ और जेएलटी जैन संघ से उसकी तरफ से एक अनूठा एक्सपेरिमेंट है कि 31 के ये इस साल इत्तेफाक से पार्श्वनाथ भगवान का जन्म कल्याणक और 31 दिसंबर ये दोनों एक ही तारीख को आए हैं, और इस तरह से ये एक आइडिया आया था राजेश भाई भावेश भाई के इनके दिमाग में कि इसको कुछ नई तरह से किया जाए, और मैं समझता हूँ कि एक बहुत अच्छा प्रयास है ये। हम सब यहाँ है, एक साथ मिले हुए हैं, सब लोग एंजॉय कर रहे हैं, और मेरे ख्याल से भविष्य में ऐसे मौके मिलेंगे तो इस तरह का धार्मिक प्रोग्राम होके हम सब एंजॉय कर पाएंगे, और इस तरह से हमारे सबके घरों में, कुटुंब में, बच्चों में धार्मिक भावना बढ़ेगी। इस भावना के साथ हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जय जिनेन्द्र। आज दुबई में फर्स्ट टाइम जेएलटी जैन संघ और दुबई संघ ने मिलकर ये काम किया है। हमको एकदम उम्मीद नहीं थी कि ये प्रोग्राम इतना सक्सेस होएगा। जब भावेश भाई और राजेश जैन ने ये बोला कि 31 का ये प्रोग्राम करना है, तो मैं बोला यार ये सब कैसे होएगा, 31 को सब पार्टियां करने जाते हैं और ये आप रिलीजियस प्रोग्राम रखोगे, कोई आएगा नहीं। तो बोला नहीं आप रखो, उस दिन बहुत बड़ा दिन है, पोषु दशम है, और ये प्रोग्राम 100% सक्सेस होएगा। मैंने बोला कोई भाव में नहीं होएगा, ये सब फ्लॉप होने वाला है प्रोग्राम। फिर भी भावेश भाई ने काफ़ी इंसिस्ट किया कि नहीं देखते हैं, चलो प्रोग्राम तो रखते हैं। फिर वहाँ से दुबई संघ वालों ने भी काफ़ी हमको हिम्मत दी कि नहीं हम दोनों साथ में मिलके ये करते हैं, और ये आपके सामने देख रहे 500 पब्लिक ने रजिस्ट्रेशन किया है, और अपने आप में आज एक दुबई में आइए फर्स्ट टाइम ऐसा प्रोग्राम हुआ है, और आगे अगर आप लोग ने साथ दिया तो ऐसे ही प्रोग्राम और आगे हम करते रहेंगे। जय जिनेन्द्र। आज तमें बद्धा आया एनी खूब खूब अनुमोदना। आज पोष दशमी अने पार्श्वनाथ भगवान नो जन्म कल्याणक नो दिवस छे। विश्वभर में बद्धे ज अठम तपनी तपस्या चाली रही छे। आज आप बदे तमारा बद्धानी तो अनुमोदना करिए छे, पन एंती विशेष बद्धा आवा दिवसों में पार्टी ना दिवसों में जे बदा तपस्वी अठम तप उपाड़ो छे एनी खूब खूब अनुमोदना करवानी छे आपले। एटले प्लीज बदा तपस्वी ने रिक्वेस्ट छे कि तमे पोतानी जगह उभा थई जाओ। प्लीज ऑल तपस्वी स्टैंड अप इन योर प्लेस सो वी ऑल कैन डू अनुमोदना फॉर यू। आई थिंक आपला त्या 40 थी वधारे तपस्वी छे आखा दुबई में, एटले प्लीज तमे बदा पोतानी जगह उभा थाओ, एटले एक तमारा माटे अनुमोदना नो एक नानो सॉन्ग रजूआत करिए। अने भगवान ने हूँ प्रार्थना करीश के तमारा बद्धानी तपस्या विघ्न वगर पूर्ण थाय। जय जिनेन्द्र। क्या बात है, तपस्वियों की अनुमोदना। हकीकत तमाम तपस्वी, हेलो तमाम तपस्वी को एक बार जोरदार ताली से स्वागत। हे सफेद पाक, तपस्या करता करता हो रे डंका जोर बजाया हो, तपस्या करता करता हो रे डंका जोर बजाया हो, जोर बजाया जोर बजाया जोर बजाया हो, जोर बजाया जोर बजाया
नहीं, अब मैं तपस्या बोलूं तो जो जो तपस्या कर रहे उनके वदामनी पे सब होए बोलेंगे, होए बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? सर थोड़ा वॉल्यूम, सर दादा थोड़ा होए बोलेंगे, कैसे? तपस्या होए बोलेंगे, ने जो बोले प्रभु नाम नहीं होए, ने दादा इनके सामने जोए, तो सब मिलकर एक बार होए बोलेंगे, तपस्या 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 करता करता हो रे डंका गोरे बजाया हो, तपस्या करता करता हो रे डंका गोरे बजाया हो, हे डंका गोरे बजाया हो रे डंका गोरे बजाया हो। प्रियंका, वुड यू लाइक टू टेल अस द रूल्स? We've kept the rules very simple. We're going to have first line, second line, third line, full house and four corners. And if we have a couple of people doing full house or first line, second line together, we will take a draw. And are you ready to play bingo with a twist? Everyone open your ticket. This bingo is with a difference. B for B, I for in, B in, N for New Year with, G for Gods, O for Omnipresence. Be in, New Year with, God's Omnipresence. And this is the bingo all about it. So the first number is coming out. Samay ke minute, 48. Bhagwan ki vani ke gun, 35. 48 and 35. 48. कम किया क्या? हेलो, छ काय के जीव नंबर 6, तप पद के गुण 50, 50, 6 एंड 50, दिक कुमारी कितनी होती है? 56, नंबर 56, 56, अभक्ष्य 22, अभक्ष्य 22, श्रावक के व्रत 12, नंबर 12, पार्श्वनाथ भगवान के भाव 10, नंबर 10, फर्स्ट लाइन अर्पित भाई, फर्स्ट लाइन प्लीज कम टू द स्टेज, कम कम कम, नहीं ओला मत, आया अर्पित भाई नापो। Whoever will claim the ticket will have to submit the ticket. They cannot play further. Huh? Pelash thai gyo tu? Very good. Is someone having their birthday today? I want them, all of them, to come on the stage, please. Is someone having the birthday today? Please come on the stage. Aaj kisi ka birthday hai? महावीर स्वामी के छठ, नंबर 229 महावीर स्वामी के छठ, 82 पाप के प्रकार, शिल्पा कम अप, स्मिता बेन बर्थडे बॉय, 67 दर्शन पद के गुण, हाँ इट्स योर बर्थडे टुडे, लेट्स हैव वन टिकट फ्रॉम द बर्थडे बॉय, 68. नमस्कार महामंत्र के लेटर्स 68, नंबर 68, शिल्पा विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे टुडे एंड सेलिब्रेटिंग हियर विद ऑल ऑफ अस। किसके लिए लकी नंबर निकालते हैं? लकी नंबर किसके लिए निकालते हो? 158, कर्म प्रकृति 158, थैंक यू। नंबर 15, धर्मनाथ जी भगवान, जेएलटी देरा सर के धर्मपति तीर्थपति धर्मनाथ भगवान, सेकंड लाइन टाई एट द सेकंड लाइन, नंबर 15, थर्ड लाइन, अच्छा सेकंड एंड थर्ड बोथ द लाइन्स आर गोन, देर इज अ टाई इट सिम्स, सेकंड लाइन में एक ही है, यू आर द विनर, आपको एक महीने के अंदर दो देरासर के दर्शन को जाना है, विमलनाथ जी भगवान और धर्मनाथ जी भगवान, वो आपका पहला गिफ्ट है, सेकंड लाइन हो चुका है,
सेकंड लाइन हो चुका है. फॉर द गिफ्ट देर आर गोल्ड कॉइन्स, 1 ग्राम गोल्ड कॉइन फॉर द लाइन्स एंड 4 कॉर्नर्स एंड 2 ग्राम गोल्ड कॉइन फॉर द फुल हाउस एंड देर आर सम कंसोलेशन प्राइजेस ऑल्सो. लक्की ड्रॉ में जिसका नाम नहीं निकला उसके लिए कंसोलेशन प्राइजेस भी है. हाँ, 4 कॉर्नर. चैत्य इज द विनर. चैत्य तूने तो सब गोल्ड छोड़ दिया, अभी क्या चाहिए तेरे को. वी गो अहेड इन द गेम. धर्णेन्द्र, पार्श्वनाथ के भक्तदेव धर्णेन्द्र. धर्णेन्द्र पे टिक करोगे. नंबर 14 त्रिशला माता के स्वप्न. नंबर 14 सुंदरी सती के आई एम बिल 60,000. 4 कॉर्नर्स. व्हाट इज द प्राइस यू आर आस्किंग फॉर? 4 कॉर्नर्स. यस. पीपल हु दे कैन प्ले बट दे कैन नॉट क्लेम द अनदर प्राइज. कविता आपके लिए, आप पूछोगे नहीं क्या और गिफ्ट है मेरी ओर से? आपको नेक्स्ट मंथ में कभी भी 2 दिन चोवियार करने हैं, कोई भी दिन आपकी चॉइस के. वो सही गिफ्ट है, ये गोल्ड वाली तो आएगी जाएगी. हाँ, इन आपसी करना. सो वी आर डन विद फर्स्ट लाइन, सेकेंड लाइन, थर्ड लाइन, 4 कॉर्नर्स. नाउ वी आर जस्ट अवेटिंग फुल हाउस. लेट्स सी हु गेट्स इट. 124 श्रावक के अतिचार. 124. नंबर 18 अढारा पाप स्थानक. नंबर 100 ईयर्स पार्श्वनाथ भगवान की आयुष्य. 100 नंबर 100. 14,000 महावीर स्वामी के साधु परिवार. 14,000. नंबर 20 विहरमान तीर्थंकर. 20 नंबर 20. एनीवन स्वेटिंग? फुल हाउस. 51 ज्ञान पद के गुण. 51 नंबर 3 जैन धर्म के 3 रत्न दर्शन ज्ञान चारित्र. नंबर 3 पुण्य के प्रकार. 42 तरह से हम पुण्य को बांध सकते हैं. नंबर 42 पद्मावती देवी पार्श्वनाथ भगवान की यक्षिणी. 18,000 कृष्ण महाराज ने 18,000 गुरु को भाव से वंदन किए. 18,000. 44 भक्तामर की गाथा. नंबर 44 आचार्य के गुण. 36 नंबर 36. 63 शलाका पुरुष तीर्थंकर चक्रवर्ती वगैरह को शलाका पुरुष बोलते हैं. नंबर 63. 84 लाख जीव योनि जहां हम संसार में भटकते रहते हैं. 84 नंबर 8 कर्म संवसरण के स्टेप्स. 80,000. लोगस सूत्र के अक्षर. 260. इज एनीवन मिसिंग वन नंबर? Oh, there are few at the back. One, only one you want. Which one? Number 5, Panch Parmeshthi. Number 5. Number 7, Sat Bhai. 24, Chobis Tirthankara. Yeah, she got it. 24, Chobis Tirthankar. Yes, we have our winner for the full house. We have a winner for the full house. I hope it's not bogey. You want one more full house? Yes? Sure? One or two? Two? We have to ask Raju bhai. Two? Raju bhai ke muh se kabhi kisi ne na suna hai? All done. Congratulations. What's your name? Sheetal Mehta. You're coming from? Sharjah.
She's coming from Sharjah, Sheetal Mehta. Congratulations. Now you have to take one more gift from me also, Sheetal. क्या करोगे आप? प्रतिक्रमण वगैरह आता है, सामायिक आती है? आपको नेक्स्ट महीने में 5 सामायिक करनी है, कोई भी दिन आपके टाइम पे, ठीक है? थैंक यू. सो वी हैव अ सेकंड हाउस नंबर 33, 33 सागरोपम का देव का उत्कृष्ट आयुष्य नंबर 33. नंबर 4, चार गति देव मनुष्य तिरंज नार की 27, महावीर स्वामी के भाव नंबर 27. 45, पिस्तालीस आगम नंबर 45. 72 ईयर्स महावीर स्वामी का आयुष्य 72. 70, चारित्र पद के गुण. अभी तक कोई ऐसा है जिसको एक भी नंबर ना निकला हो? इस देर संबंध जिसको एक भी नंबर ना निकला हो, राजू भाई वॉन्ट्स टू गिव अ स्पेशल प्राइज टू हिम. वन फोर फाइव टू, 24 तीर्थंकरों के गंधर. यस, वेलकम. लाभार्थी जो लाभ देता है उनको मिलता भी है. देखो अभी का अभी आपने देख लिया वो. ओहो, लाभार्थी परिवार में से सेकंड हाउस ही लगा है. एक भाई जोरदार ताली से स्वागत. हाँ, कांग्रेचुलेशंस. और आपको एक यहाँ से भी गिफ्ट लेनी है. नेक्स्ट ईयर भी आपको स्पॉन्सर करना है ये प्रोग्राम. यस, तो हैट्रिक तो बनती है बॉस, राइट? ओके. नहीं, वो देट वॉज अ नॉर्मल थिंग. पर आपको मुसल्ला देरासर में अगले महीने में एक बार दर्शन को जाना है. थैंक यू. नाउ द लास्ट हाउस, डोंट आस्क फॉर मोर. नंबर 23, पार्श्वनाथ प्रभु 400, ऋषभ देव भगवान के उपवास. एनीवन? एनीवन? हो गया, हो गया. गिरीश भाई थर्ड हाउस, वेलकम. ओ, टाई हुआ? टाई नहीं, 3 दिन आए हैं. नहीं, पची. विच नंबर? नंबर 16 यू वॉन्ट? विच नंबर? ओके, यू टेल दिस नंबर टू योर फादर एंड ही विल गिव यू द गिफ्ट. आस्क द बॉस, आस्क द बॉस. हंसवाने अंदर. The bingo is almost over. Now we'll have some music and at 5 minutes to 12 we will have countdown. That's going to be a divine countdown and I will request all the countdown people to meet me at the backstage. Thank you. There are 3 people for the third house. So there will be a lucky draw. Only two. Have I not kid on that? This is the winner. Amari big. गिरीश भाई, कॉन्ग्रेचुलेशंस गिरीश भाई.
गिरीश भाई आपको भी एक छोटी सी गिफ्ट यहाँ से मिलेगी, आपको सोने से पहले आज 12 नौकार गिनने हैं, ठीक है? सो वी क्लोज द बिंगो हियर एंड नाउ वी विल हैव सम म्यूजिक. एवरीवन हैज अ दिया, वी आर गोइंग टू लाइट इट एट 12 o'clock. इफ यू डोंट हैव प्लीज कलेक्ट इट फ्रॉम द रिसेप्शन आउटसाइड. द इलेक्ट्रिक दिया एवरीवन शुड हैव इट इन देयर हैंड एट 12 o'clock वेयर वी विल लाइट इट. थैंक यू. सरप्राइज तरीके से जो परफॉर्मेंस होने वाला है, एक बार काउंट डाउन तक रुकिएगा. हाँ सर, सर पाँच दादा, दादा गोपी जी अभी थोड़ा मेरा बढ़ा दीजिए, साइड फिल भले बाहर कम रखो भले. हलो साइड फिल दे दीजिए. हलो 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 ये थोड़ा और दे दो. हाँ हलो चलिए आइए अब बैठकर गरबा करेंगे, उठना नहीं है, बैठकर एक ताली लेफ्ट में एक ताली राइट में. सब न्यू परफॉर्मेंसेस. यस चुका है. बस कुछ ही देर में हम यहाँ पे काउंटडाउन स्टार्ट करेंगे. सबके हाथ में एक एक दीपक दिख रहे हैं, बहुत ही एक सुंदर दृश्य. यहाँ पे पूरा ब्लैकआउट किया जाएगा, नेवर सीन लाइक अ सीन यहाँ पे देखा जाएगा. समय है और ले लो हाथ. एक गीत, कुछ कुछ गीत काफी जो मुझे गाने थे
सुमित पांच, इनकी इच्छा भी थी कि थोड़े फिल्मी स्टाइल में भी कुछ एक दो गीत जैसे बॉलीवुड थीम जिसमें हम परमात्मा की भी भक्ति कर सकते हैं। सुन रहा है ना तू, गा रहा हूँ मैं, सुन रहा है ना तू, सुना रहा हूँ सैंपल। मुस्कुराने की वजह तुम हो, आगे गुनगुनाने की वजह, ये गीत बरोबर आते हैं इनको, तुम हो है मेरे, यही लगते हैं प्यारे, यही मरना और जीना, यही होते हैं सवेरे, वो तेरी दुनिया, दुनिया तेरी दुनिया, मुझको लुभावी दुनिया तेरी दुनिया, तेरी दुनिया दुनिया तेरी दुनिया, मुझको लुभावे प्रभु की मूरतियाँ, मुझको लुभावे प्रभु की मूरतियाँ, मुझको लुभावे प्रभु की मूरतियाँ। थैंक यू। एक गीत की फरमाइश, तू मने भगवान एक वरदान आपी दे, ज्या बसे जे तू मने त्या स्थान आपी दे, मने स्थान आपी दे, एक वरदान आपी दे, तू मने स्थान आपी दे, एक वरदान आपी दे, ऊंची ऊंचू। आइए जिसके भी हाथ में दीपक है दोनों हाथ ऊपर, क्या सीन है, वाले वाह। ऊंची ऊंचू ए जगत मा जानती जीवन, पूरा ब्लैकआउट कर दो। ऊंची ऊंचू ए जगत मा जानती जीवन, जिंदगी नो नाम छे बस बोझनी बंधन, आखरी अवतार नो मंडान बांधी दे, जाप से छे तू मने त्या स्थान आपी दे, क्या सीन है, मने स्थान आपी दे, एक वरदान आपी दे, मने तू स्थान आपी दे, एक वरदान आपी दे। और अब हाथ नीचे कर दो, हाथ दुखने आएंगे, आगे भी आपको करना है। एवरीवन अभी इंग्लिश में गा रहा हूं, ओ माय लॉर्ड आई टेक वन ऑन, विल नेवर फॉरगेट यू अगेन, ओ माय लॉर्ड आई टेक वन ऑन, विल नेवर फॉरगेट यू अगेन, बट माय लॉर्ड यू डू नॉट फॉरगेट, आई वांट माय प्लेस इन हेवन,
But my Lord, you do not forget. I want my place in heaven. Give me some place beside you, Lord. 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 Thank you, thank you. Now, रोंगटे खड़े हो गए, पूरा ब्लैकआउट, और क्या दीपक लग रहे थे। आ हा हा, हकीकत के जगमगता तार लानू तेरा तेरा सर हो। आ हा, ऐसा लग रहा था कि तेरा सर सब जगह दिया जल रहा है। आ हा, अब आगे बढ़ते हैं। अब काउंटडाउन को सिर्फ 10 मिनट्स बचे हैं। आई विल कॉल अपॉन अशोक जी। अशोक जी, सुना जगमगता तार लानू तेरा सर हो जो इमा मारा प्रभु जी नी प्रतिमा हो जो जगमगता तार लानू तेरा सर हो जो जगमगता तार लाडू तेरा सर हो जो हे मां मारा प्रभु जी नी प्रतिमा हो जो हे मां मारा प्रभु जी नी प्रतिमा हो। लीव 2018 व्हाट डू वी एक्चुअली वांट वीणाबेन वीणाबेन What do we actually want to get out of our lives so that we can go fresh in the new year? Please have a look at what the children message is. These are the things that we need to leave in the next 10 minutes and go afresh in the next new year. At the count of number 10, let us leave our ego. At number 9, we leave our anger. At number 8, we leave our jealousy. Number 7, we leave our greed. At number 6, we leave our fears. At number 5, we leave our anxiety. At number 4, we leave our grudges. At number 3, we leave our stress. At number 2, we let go of our desires. At number 1, we leave our hatred. Ego, anger, jealousy, greed, regrets, anxiety, grudges, fear, stress, desires and hatred. All these things are holding me back. I don't want them. I want to go somewhere else. I want to go to my real self. I'm leaving all these things behind, which are stopping me to move ahead. God, take it away. Take it away. Take it away.
You can count with me. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, before we welcome the new year, we all will chant Sri Namaskar mantra in our mind. And we ourselves will see that what we have done in the past year, which we don't want to do it next year. Everyone will be quietly be in a meditative mode and chant Sri Namaskar Maha mantra in your mind. I don't think we would ever have had such a silent countdown to the new year. This silence is the language of the divine. This allows us to go within ourselves of the entire episodes and people we would have passed through in 2018. The grudges that we would want to let go, all the dislikes, all the hatred, and all the animosity that we may all have built within ourselves, to let go, and we will welcome the new year with a promise to ourselves that we shall change. And we shall change for the better. We will promise to ourselves that all we will have is love, harmony towards each other, and 2019 would definitely be a different year than what we would have passed through in 2018. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. We can light the diyas and 1. Happy New Year! Happy New Year to everybody. Happy New Year to all your dear and near ones. Anuparmanu Sivabani Jao आखा विश्वनु मंगल थाओ सर्वे जीवो मोक्षे जाओ कर हम मैया अमर तपो अनुपरमानु शिव बनि जाओ अनुपरमानु शिव बनि जाओ विश्वनु मंगल थाओ आखा विश्वनु
सर्वे जीव मोक्षे जाओ सर्वे जीव मोक्षे जाओ हर हम मैया मर तपो हर हम मैया मर तपो अनु परमानु शिव बन जाओ आकावे सनु मंगल ताओ सर्वे जीवो मोक्षे जाओ सर्वे जीवो मोक्षे जाओ हर हम मैया अमर तपो हर हम मैया अमर तपो हर हम मैया જાગ્યા ત્યારથી સવાર ભૂતકાળને ભૂલી જઈને નવા વર્ષમાં આપને સર્વે જીવોનું કલ્યાણ કરીએ સર્વે જીવો સુખી થાય એ જ મંગલ ભાવના. બોલો ધર્મનાથ ભગવાન કી જય. પ્રભુની આજ્ઞા રોમે રોમે વસે શ્વાસે શ્વાસે વસે. અને આ નવું મંગલમય વર્ષ એવી ક્ષણો લઈને આવે જે આપણને મોક્ષની તરફ પાપા પગલી મંડાવે અને સાચા સુખ તરફ પગરણ મંડાવે અને સાચું સુખ માત્ર ને માત્ર દેશવિરતિ અને એનાથી ઉત્કૃષ્ટ એવી સર્વવિરતિની અંદર છે. આપણે સર્વે આજના આ નવા વર્ષની અંદર એક એવો સંકલ્પ લઈએ કે હે પરમ તારક પરમાત્મા, આજે આપનો જન્મ થયો, અમારે અજન્મા થવું છે. પ્રભુ આપની કૃપા દ્રષ્ટિ વરસે અને અમે જલ્દીથી જલ્દી વિરતિના રંગે રંગાઈએ અને અમે પણ જલ્દીથી જલ્દી આપની બાજુમાં બેસી શકીએ. બોલો શાંતિનાથ ભગવાન કી જય. શ્રી પાર્શ્વનાથ ભગવાન કી જય. ક્યા બાત હૈ યાર. દે
दिस गर्ल्स हैव सेड आत्मा इज माई हमदम. और ये दहलीज 2019 की दहलीज में मैं आई हूँ तो मैं मेरे हमदम के बगैर तो रहना नहीं चाहती. एंड दिस ऑल दे आर टेलिंग अस एंड वी ऑल ऑल्सो वॉन्ट टू डू द सेम. नाउ गॉड हैज सेंट सम स्पेशल एंजल्स टू स्टे विथ अस इन 2019. डू वी वॉन्ट टू सी हु आर दिस एंजल्स? ओके. क्षमा. अशोक मैंने आने लाइट आप लाइट आप तारा फोन नहीं मैंने हमें लाइट. क्षमा. आनंद. आनंद. नम्रता. मैत्री. करुणा. शांति. समता. श्रद्धा. सरलता. संतोष. स्टे इन वन लाइन. आगे आ जाओ. संप. कैन वी हैव अ फुल लाइट ऑन देम गोपी जी? सो दीज आर अवर फ्रेंड्स एंड एंजल्स हु आर गोइंग टू स्टे विथ अस इन 2019. एंड दे वांट टू टेल अस समथिंग. Happy New Year. Happy New Year. We are your true friends. Thank you. So this was the new year we all have entered. And now to you, Sumit Bhai, the stage is yours, the floor is yours, and we are yours to dance. Thanks a lot. And भाई एक बार सबके लिए बजाए एक बार जोरदार राउंड ऑफ अप्लॉज. हाँ आई रिक्वेस्ट ऑल द कमिटी मेंबर्स एक बार ऊपर आओ कि इनको तो नचाना ही है लेकिन सबसे पहले कमिटी मेंबर्स को नचाना है. हाँ एक बार ऊपर लेट्स डांस टुगेदर एंड आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू बैठे बैठे झूमना. अजब धुन अरे हम नीला गिरे अधुने मारो आतम गयो जागिरे अधुने मारो आतम गयो जागिरे अजब धुन अरे हम नीला गिरे कोरस जब धुन अरे हम नीला गिरे अरे हम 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 सब आइए एक बार सबको झूमना है. यस जोड़ी लई
हाथ दोनों हाथ New Year and Post Dashmi. Everyone, yes. Jai Ho! Come, come. Arre va. Bye, bye. Bye, bye. Bhala Mori Rama, Bhala Mori Rama, Bhala Mori Rama. दम ढोल बाजे भक्ति में भक्तो नाचे जन कल्याण हुआ आज ओ नाचो सारे दम दम ढोल बाजे भक्ति में भक्तो नाचे भक्त कल्याण हुआ आज ओ नाचो सारे पुष्पदी दशमी की रात आई सातिया झूमे सारा जहां जेएलटी में अथम तपस्या झूमे नगरिया प्रभु भक्ति का आया अवसरिया रे शुभ अवसरिया अवसरिया रे शुभ अवसरिया जेएलटी में अथम तपस्या झूमे नगरिया प्रभु भक्ति का आया अवसरिया रे आज अवसरिया अवसरिया रे आयो अवसरिया हैप्पी न्यू ईयर छे भाई ये चलना भाई रैप बजा मुंबई से सीधा दुबई नगर आया भक्ति जगाने देखो साजी बाज लाया किसी को पूछा मैंने अटम तपस्या क्या छे अटम तपस्या छे जा जेएलटी संग छे दादर दादर तपस्या रंग है तपस्वी हुए जज्बाती जज्बाती हुए सभी जज्बाती प्रभु की अंगिया से मूर्तियां मुस्काती मुस्काती खुशियां बरसाती तपस्या रंग है तपस्वी हुए जज्बाती जज्बाती सभी हुए जज्बाती प्रभु की अंगिया से मूर्तियां मुस्काती मुस्काती खुशियां बरसाती पुष्पदी दशमी की रात आई सातिया झूमे सारा जहां जेएलटी में अटम तपस्या झूमे नगरिया तब
तू भक्ति का आया अवसरिया रे शुभ अवसरिया अवसरिया रे शुभ अवसरिया एलटी में सब तपस्या अवसरिया रिया तू में नगरिया
One, two, three, four. जय जय हो गढ़ गिरना, जय जय हो गढ़ गिरना, विविनाथ गणेश का, जय जय हो गढ़ गिरना, जय जय हो गढ़ गिरना, जय जय गढ़ गिरना, विविनाथ गणेश का, जय जय चिनो चिनो उड़े रे गुलाल हे दुबई नगरी ही में, चिनो चिनो उड़े रे गुलाल हे दुबई नगरी में, दुबई वाला घनवट वाला, दुबई वाला आज बारा दुबई नगर मां कोटी रे